नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, आइए आज हम सभी जानते हैं इस वॉइस ओवर के माध्यम से पागल कुत्ते के काटने की पहचान कैसे करेंगे और कौन कौन सी वो आसान सी होममेड रेमेडीज हैं जिनके द्वारा इसका इलाज कर सकते हैं हम। जी हाँ, गेहूँ के आटे को पानी में गूँध करके उसणकर यानी कि उसकी कच्ची रोटी बिना तवे पर सेंके कुत्ता काटे हुए स्थान पर रख करके बांध दें। थोड़ी देर बाद उसे खोलकर किसी भी कुत्ते के पास खाने के लिए डाल दें। यदि वह स्वस्थ कुत्ता उस आटे को नहीं खाए तो समझ लेना चाहिए कि पागल कुत्ते ने ही काटा है, और यदि कुत्ता उस रोटी को खा ले तो समझ लें कि जिस कुत्ते ने काटा है वह कुत्ता पागल नहीं है। शहद की मक्खी यानी कि मधुमक्खी के काटे स्थान पर पिसा हुआ नमक और मिट्टी का तेल एक साथ मिला करके रगड़ने से अथवा आक्रांत स्थान पर मिट्टी का तेल डालकर ऊपर से बारीक नमक रगड़ने से मधुमक्खी का विष तत्काल नष्ट हो जाता है। सबसे पहले किसी चिमटी या सुई इत्यादि से डंक निकलने के बाद मिट्टी का तेल और बारीक पिसा हुआ नमक एक साथ मिला करके रगड़ें तथा रोगी को ठंडा पानी पिलाएं। इससे काफ़ी लाभ होगा। मिट्टी के तेल के अभाव में दंशित स्थान पर केवल पिसा हुआ नमक रखकर और ठंडे जल की कुछ एक बूंदें डाल करके 5 मिनट तक मलें। इस उपाय से दर्द, जलन एवं सूजन कम होगी। ये जो भी मैंने प्रयोग बताया, इससे ततैया यानी कि टांटिया या फिर भीड़ड़, पीली बर के डंक मारने पर भी शीघ्र आराम आ जाता है। मधुमक्खी के डंक पर लोहे की कोई वस्तु जैसे ताले की चाबी इत्यादि को मिट्टी के तेल में डुबो करके अथवा वैसे ही आहिस्ता आहिस्ता रगड़ने से लाभ प्राप्त होता है। ततैया के दंश स्थान पर पानी के साथ छोटी पीपर घिस करके लगाने से तुरंत लाभ होता है। गेंदे के फूल की पंखुड़ियाँ 10 ग्राम और काली मिर्च के दाने 5 लेकर के पीसकर लेप करने से ततैया का जहर दूर हो जाता है। दर्द एवं जलन नष्ट होती है। ततैया, बर एवं बरसाती मौसम के कीट पतंगे अथवा जहरीले कीड़ों के डंक पर तारपीन का तेल लगा देने से दर्द कम होकर के तुरंत लाभ प्राप्त होता है। पीले ततैया के डंक मार देने पर पीले रंग के किसी पतले कपड़े को जल में भिगो करके दंशित स्थान पर लगाने से आराम मिलता है अथवा पानी के साथ साथ 2 चम्मच सूखा धनिया चबाने से ततैया यानी कि बर्र, भौरे इत्यादि के द्वारा काटने के कारण उत्पन्न हुई जलन शीघ्र ही शांत हो जाती है। ततैया के डंक मारने से लाल लाल सूजन और घोर पीड़ा, ज्वर एवं दिदोरे और वमन इत्यादि उपद्रव उत्पन्न होते हैं। पीले ततैया कम जहरीले होते हैं। काले, बड़े सिर वाले तथा बिंदु वाले ततैया बहुत ही तेज जहर वाले होते हैं। काले भंवरे, बर और बिच्छू के काटने पर काली तुलसी को पीस करके नमक मिला करके पीड़ित स्थान पर 2 से 3 बार लगाने से और तुलसी के पत्ते पीस करके जल में मिला करके सेवन कराने से जलन, दर्द एवं सूजन दूर हो जाती है। शरीर में यदि कहीं मकड़ी मसल जाए जिसके कारण छाले एवं जलन हो जाए तो थोड़ा आमचूर पानी के साथ पत्थर की सील पर घिस करके वहां पर गाढ़ा गाढ़ा लेप कर दें। बिना विलंब किए इस प्रयोग को करने से मकड़ी का विष नष्ट हो जाता है। प्रायः 3 बार लेप करने से मकड़ी के विष की जलन दूर होकर के शांति आपको आसानी से मिल जाती है। ये बहुत ही लाभकारी प्रयोग है। इसके अलावा आमचूर में नमक इत्यादि मिला हुआ नहीं होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। शरीर के जिस भाग पर भी मकड़ी मली गई हो उसके चारों ओर शुद्ध देसी घी लगा देना चाहिए। इससे विष आगे नहीं फैलता है। मकड़ी के शरीर पर फिर जाने से उसके रगड़ मात्र से ही असहनीय जलन और खाज वाली अनेक फुंसियाँ उत्पन्न हो जाती हैं तथा पीड़ित स्थान लाल होकर के सूज भी जाता है। हर्पीज जोस्टर नामक चर्म रोग में भी मकड़ी के विष से मिलते जुलते भयंकर जलन एवं पीड़ा युक्त उद्भेद निकलते हैं। उन पर भी आमचूर का लेप करने से जलन शांत होकर के लाभ मिलता है। कनखजूरा यानी कि कानी सिलाई या कान सिलाया
चिपट जाने पर उसको बिना छेड़छाड़ किए उसके चारों ओर पानी से आटा गूंथ करके लगा दें और शरीर से चिपके हुए कनखजूरे पर सरसों का तेल डाल दें। कुछ विद्वान आयुर्वेद मनुष्यों के मतानुसार सरसों का तेल डालने से या डालने के बाद मूली के पत्तों का रस निचोड़ने से कनखजूरा उसी समय उतर जाता है, परंतु ध्यान रहे कि जहरीला पानी अन्य अंगों पर नहीं लगना चाहिए, नहीं तो आपको फायदे की जगह नुकसान होगा, आपको फुंसियाँ निकल आएंगी। कनखजूरे के शरीर से अलग हो जाने के बाद कनखजूरे का विष उतारने के लिए आप कुछ प्रयोगों को काम में ला सकते हैं जो कि हितकारी होंगे। वहाँ नीम की पत्तियों को पीस करके बनाई हुई लुगदी बांध दें या अपने मूत्र से पीड़ित स्थान को धोकर वहाँ स्वमूत्र की गीली पट्टी रखें, लाभकारी होगा। मीठे तेल यानी कि तिल का तेल से दीपक जलाने पर जितना तेल शेष बचे उसे कनखजूरे के काटे हुए स्थान पर लगाएं। यदि कनखजूरा कान में चला जाए, कान में घुस जाए तो हल्के गर्म जल में जरा सा सेंधा नमक मिला करके उसकी कुछ एक बूंदें पीड़ित कान में डाल दें। इस प्रयोग से कनखजूरा अथवा कीड़ा कान से बाहर आ जाता है। कान में स्वमूत्र डालने से भी प्रायः कनखजूरे या कीड़े का जो होता है अंश वो बाहर निकल जाता है। यदि कनखजूरा पानी के संग असावधानी से पेट में चला जाए और उसके दुष्परिणाम स्वरूप रोगी के पेट में तीव्र दर्द उठे तो 10 ग्राम खाने वाला तंबाकू को 300 ग्राम जल में उबाल करके रोगी को गुनगुना जल पिला देने से वमन होकर के उल्टी के साथ ही मरा हुआ कनखजूरा बाहर आ जाता है। मच्छर काटे हुए स्थान पर नींबू या प्याज को काट करके मलें अथवा नींबू और प्याज का रस निकालकर मलना चाहिए अथवा तुलसी की पत्तियों का रस लगाना चाहिए। बहुत ही लाभकारी प्रयोग है ये। जी हाँ दोस्तों, तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। आप कैसे काटे हुए कुत्ते से आसानी से छुटकारा पा सकते हैं जहर से उसके, और भी कनखजूरे का विशेष करके मैंने आप सभी को इस एपिसोड में बताया। अगले एपिसोड में किसी अन्य जानकारी के साथ उपस्थित होंगे, तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।